Upon the passing of Hazrat Imam Mustansir Billah, his followers in Egypt and Yemen swore allegiance to his younger son, Al-Musti Ali. Those in Iran and Syria accepted his elder son, Hazrat Imam Nizar, the rightful successor, as Imam. They came to be known as Nizari Ismailis. The faithful Nizari Ismailis sought refuge in the impregnable fortress of Alamut, which had been cleverly obtained by the Ismaili Dai Hassani Sabah, a figure of legendary fame. The resurgence of Ismaili power slowly took place under the shelter of a chain of fortresses in northern Iran and Syria. This was a period of constant struggle and repeated sacrifice as the fledgling community defended itself against the onslaughts of the Seljuks, a powerful Turkish dynasty. In the intellectual arena, the Ismaili doctrines were challenged by several theologians, prominent amongst whom was Al-Ghazali. At the military as well as intellectual level, these challenges were successfully met by well-known Ismaili heroes such as Dai Rashiduddin al-Sinan and Dai Kia Buzuk al-Umid. After 150 years of progressive rule, the Ismaili flame flickered under the oppressive rule of the Mongols. The temporal state of Alamut fell, but the eternal legacy of Hazrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam withstood the winds of ignorance and destruction. The lyrics vividly describe the establishment of the Nizari state in Iran and in Syria, the bravery of Ismaili Dais, the sacrifice of Ismaili Fidais, and the gallantry of the Rafiqs, the contributions of Ibn al-Arabi and of Nasiruddin al-Tusi, and the terror of Hulagu Khan, the Mongol chieftain. ہادی کی ہدایت سے چمکنے لگا مقام ہادی کی ہدایت سے چمکنے لگا مقام شیخ الجب صبا نے اپنی آن دکھائی دائی فدائی رفیق اور نشان دکھائی سلطان سنجر نے الموت کو گھیرا صباح کی دھمکی نے اس کا نشہ اتارا وہ سرفروش فدائیوں کی یہ تھی کہانی آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں پھر موت دین نے سنبھالی الموت کی لگام کیا بزرگ امیدوں نے دکھائی اپنی آن قدموں سے مسیح کو بھی اپنا بنایا اسماعیلی مذہب کا وہاں ڈنکا بجایا عباسیوں سلجوکیوں نے زور لگایا لیکن نزاریوں نے ان کو سبق سکھایا الموت کے پروانوں کی تھی شان نرالی آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں الموت کا نظام سنبھالا قاہر نے الموت کا نظام سنبھالا
मजहब के साथ सियासी निजाम संभाला, मजहब के साथ सियासी निजाम संभाला। दाई अबू मुहम्मद ने शाम बसाया, उस बाग को सुनान ने भी पानी पिलाया, और हर तरफ इस्माइलियों ने रोब जमाया, चमका दिया इस्माइल रियासत का सितारा, और छा गई चारों तरफ नूरानी रोशनी। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। जब दीन के कायद बने अला ज़िक्र सलाम, क्या धूम धाम से मनाई ईद उल क़या, क्या धूम धाम से मनाई ईद उल क़या। इस्माइली बाशिंद सब अल मौत में आए, इमाम भी दरबार में क्या शान से आए। मैं खुद इमाम वक्त हूँ, मैं खुद इमाम वक्त हूँ और खुदा का खलीफ, शरीयत से तुम आगे बढ़ो जाओ मनाओ ईद, खुदा के उल अम्र की यही थी जबानी। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। अला मुहम्मद तामीर दौर था, दौरे अला मुहम्मद तामीर दौर था, अल मौत के इस्माइलियों का इल्मी दौर था, अल मौत के इस्माइलियों का इल्मी दौर था। वो शाम के जाबाजों की क्या खूब शान थी, सिन्नान का इशारा था और उनकी जान थी। पहले नूरुद्दीन जंगी को, पहले नूरुद्दीन जंगी को खैमे से भगाया, सुल्तान सलाहुद्दीन को भी सिन्नान ने समझाया, हर एक मेरा फिदाई है जाबाज सिपाही। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। हसन ने जब संभाला था निजाम, जलालुद्दीन हसन ने जब संभाला था निजाम, इस्माइलियों को मिल गया एक नया पैगाम, इस्माइलियों को मिल गया एक नया पैगाम। इस दीन ने शरीयत का भी मुकाम बताया, और दुश्मनान दीन को भी अपना बनाया, भटके हुए आलिमों को, भटके हुए आलिम को अलमौत बुलाया, और इल्म दिन की रोशनी में उनको दिखाया, इस्माइल मजहब में है नबी की निशानी। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। दुश्मनों ने अपना रूप दिखाया, मक्कार दुश्मनों ने अपना रूप दिखाया, आमन पसंद इस्माइलियों का खून बहाया, आमन पसंद इस्माइलियों का खून बहाया। अल्लाह दिन मोहम्मद ने तख्त ताज संभाला, सुल्तान ख्वारिज़्म की सल्तनत को हिलाया, नसीरुद्दीन तूसी की, नसीरुद्दीन तूसी की किस्मत को जगाया, इब्नुल अरबी को भी सुरे नूर समझाया, इमाम का वजूद है चिराग नूरानी।
آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں, آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں. جب رکن دن خرشا بنے الموت کی والی, جب رکن دن خرشا بنے الموت کی والی, تاتاریوں نے ظلم سے زمین ہلا دی, تاتاریوں نے ظلم سے زمین ہلا دی. الاپ خان نے چنگیزی روپ دکھایا, اسماعیلیوں نے بھی شہید بن کے دکھایا. الموت چاہے توڑ دو, الموت چاہے توڑ دو, کوئی غم نہیں. الموت ہر فدائی ہے, مٹتا کبھی نہیں. اس زندہ آل موت کی ہم سب ہے نشانی. آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں, آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں. After having ruled in Arabia, Syria, Egypt, and in Alamut, the Nuri Imama arrived in central Iran. The Imams lived in Iran for the next 600 years in what came to be known as the Persian period of Ismaili history, the longest period of Imamut so far. During this period, the Ismailis once again practiced taqiyya, or secrecy. Some of the holy imams of this period played a significant role in a well-renowned Sufi order in Iran. They spent their time and energies in spreading religious knowledge and in occasionally helping local rulers of the time. One of the major developments of this period was the spread of the Ismaili Dawah in India. From the 14th century onwards, Ismaili peers from Iran arrived in India and engaged themselves in preaching. Pir Shamsh won over the hearts of the people of Kashmir and Punjab. Pir Sadruddin, Pir Hasan Kabirdin, Pir Tajdin, and other members of their family brought the recognition of the House of Ali to the people of Sindh, Gujarat, and Kathiawar. The Ismaili peers spread the Dawah with the help of Ginans, the Ismaili devotional literature. To those who accepted the message of Islam, they promised the holy didar of Imam-e-Zaman. The following lyrics remind us of how our holy imams led lives of piety, often as Sufi dervish, how our holy peers struggled to spread the word of Allah in Central Asia and the Indian subcontinent, and how Hazrat Imam Mustansir Billah sent guidance to the Jamaat in the form of a book popularly known as پھر پنڈیات جواں مردی. شمس الدین محمد بنے وہ نور کے چراغ, شمس الدین محمد بنے وہ نور کے چراغ. الموت سے ایران چلے نور کے چراغ, الموت سے ایران چلے نور کے چراغ. درویش بن کے رہتے تھے آذربائیجان میں, دعوت کا کام کرتے تھے آذربائیجان میں. جاہلیت کے بادلوں نے, جاہلیت کے بادلوں نے شمس کو گھیرا, ان بادلوں کے پیچھے بھی وہ چمکتا رہا. نزاری اور فراس کی ہے زندہ زبانی. آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں, آؤ تمہیں تاریخ امامت میں سناؤں. شن
शाह अज़रबैजान से रोशन हुए कासिम शाह अज़रबैजान से फिर शम्स आए हिंद में चल के ईरान से फिर शम्स आए हिंद में चल के ईरान से कश्मीर और मुल्तान में करिश्मे दिखाए नादान बुरा सीधी राह पर आए और कुंभी इज़नी से और कुंभी इज़नी से मुर्दे को जगाया फिर शम्स को भी शम्स ने जमीन पे उतारा माना हफी अल्लाह की यही थी निशानी आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं मुंतकिल हुआ इस्लाम शाह में फिर नूर मुंतकिल हुआ इस्लाम शाह में इस्लाम फैलने लगा हिंदुस्तान में इस्लाम फैलने लगा हिंदुस्तान में सतगुर सदर दिन में हिंदुओं को जगाया और वेद और कुरान से मजहब ये सिखाया कलयुग के सतगुर की कलयुग के सतगुर की पहचान कराई और नरनक लंक की पहचान कराई उन पीरों के गिनानों से हम सब हनुरानी आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं अब मोहम्मद बिन इस्लाम शाह का आया जमाना अब मोहम्मद बिन इस्लाम शाह का आया जमाना कबीर दिन और पीर ताज दिन का जमाना कबीर दिन और पीर ताज दिन का जमाना इमाम ने बाबक में अपना तख्त जमाया और हिंद खुरासान की किस्मत को जगाया जब हिंद से परवाने जब हिंद से परवाने आते थे ईरान में आले नबी को देखने चल के ईरान में दीदार और इल्काब की होती थी नवाजिश आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं मुस्तनसिर बिल्लाह ने इक्तदार संभाला मुस्तनसिर बिल्लाह ने इक्तदार संभाला बाबत के मुरीदों ने मिलके जश्न मनाया बाबत के मुरीदों ने मिलके जश्न मनाया कश्मीर और तिब्बत को नूर बख्शने संभाला सोहराब ने दावत से बदरशान संभाला फिर ताज दिन को सिंध ने फिर ताज दिन को सिंध ने गफलत से गवाया एक बेजबान पीर ने मोमिनों को बचाया बनियात जवा मर्दी बनी नूरी जबानी आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं जब नूर मुनव्वर हुआ अब्दुस्सलाम में जब नूर मुनव्वर हुआ अब्दुस्सलाम में दावत का काम करने लगे अंजुदान में दावत का काम करने लगे अंजुदान में वो हिंदू बदख्शान को हिकमत से संभाला दावत से हिदायत से मुरीदों को संभाला बंदियात जवा मर्द को बंदियात जवा मर्द को भी पीर बनाया
इस पीर को मुरीदों ने आंखों से लगाया, वो आज भी मौजूद है किताब नूरानी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। गरीबों के पेशा गरीब मिर्जा, हमदर्द गरीबों के पेशा गरीब मिर्जा। अब्बास नाम था लकब था गरीब शाह, अब्बास नाम था लकब था गरीब शाह। दरवेश बन के रहते थे वो अंजदान में, हर दिल अजीज बन गए थे अंजदान में। शहजादा नूरुद्दीन ने, शहजादा नूरुद्दीन ने नूराबाद बसाया, अंजुदान को इमाम ने दरखाना बनाया। सुकून कल्ब की यहाँ होती थी तलाशी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। जैसा आया जमाना, शाह अबीज़र अली का जैसा आया जमाना। ईरान में तब्दीलियों का आया जमाना, ईरान में तब्दीलियों का आया जमाना। इस्माइल सफ़री ने ग़लबा अपना जमाया, सुफियान तालीम को परवान चढ़ाया। शाह अबीज़र अली को, शाह अबीज़र अली को दामाद बनाया, आमीरुल उमराह के लकब से बुलाया। इस नाम के किरदार की यही थी निशानी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। उस नूर के मालिक बने शाह मुराद मिर्जा, उस नूर के मालिक बने शाह मुराद मिर्जा। और वालदा पुकारती थी उनको अली शाह, और वालदा पुकारती थी उनको अली शाह। उस बेटी बागियों ने सर जो अपना उठाया, इस्माइल सफ़वी ने सल्तनत को बचाया। खाकी खुरासानी ने, खाकी खुरासानी ने क्या खूब कह दिया, वो ही अली का नूर है शाह मुराद मिर्जा। जमीनो अर्जो आसमां की है वो निशानी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। जुल्फिकार ने, जब दीन की लगाम लिशा जुल्फिकार ने, परवान सब उलटने लगे अंजुदान में, परवान सब उलटने लगे अंजुदान में। सफ़री सल्तनत को तुर्कों ने हिलाया, इस्माइल सफ़री ने फिर से गलबा जमाया। अली दर जमाए, अली दर जमाए, ज़ुल्फ़िकार अस्त खुदावंद दो आलम आशिकार अस्त। हाकी खुरासान की यही है जबानी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। दिखाया शाह नूरुद्दीन अली ने नूरी जलवा दिखाया।
शाहे जमनूरु दहर ने जलवा दिखाया, शाहे जमनूरु दहर ने जलवा दिखाया। सफवी खानदान की इज्जत भी बढ़ाई, दरवेश बन के मोमिनों को राह बताई। तहमास ने कासिम की आंखें निकाल दी, इस्माइल शायर ने अपनी शान दिखा दी। ये जिस्म तो खाकी है, मेरा दिल है नूरानी। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। अली ने तब तो ताज संभाला, इस्माइली दावत का इंतजाम संभाला, इस्माइली दावत का इंतजाम संभाला। हीरा की खैर खान बदख्शान संभाला, और दाग तीर ने हिंदुकश को संभाला। हाकी खुरासानी ने मस्ती में कह दिया, मैं खाकी हूँ ये नूर है बेशक खलीलुल्ला। खाकी के नूर शाह की तिशान निराली। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। निजारियों को फिर से संभाला, निजार ने निजारियों को फिर से संभाला। अताउल्लाह बन के सूफियों को संभाला, अताउल्लाह बन के सूफियों को संभाला। महला तुम्हें कहे के शाह निजार बसाया, और संग मरमर का बाग तख्त बनाया। आसिम शाह फाजल शाह भी आए हिंद में, सैयद अब्दुल नबी ने भी सुनाया हिंद में। बहक में मौजूद है वो जात नूरानी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। सैयद अली ने भी अपना रंग दिखाया, शाह सैयद अली ने भी अपना रंग दिखाया। फिरमान को हाकिम बन के खूब उभारा, फिरमान को हाकिम बन के खूब उभारा। ईरान की कौमों को इत्तेहाद सिखाया, तंजीम से रहने का उनको सबक सिखाया। अताशाहियों ने हुकूमत को सजाया, इमाम के मुरीदों ने क्या काम दिखाया। मौला की करामत की देखो ये थी कहानी। आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। शहर में था हसन शाह का मकाम, बाबत के शहर में था हसन शाह का मकाम। और नूर की दावत का था ये मरकजी मकाम, और नूर की दावत का था ये मरकजी मकाम। ईरान में तब्दीलियों का आया जमाना, और सफवी हुकूमत में कश्मकश का जमाना। मजहब के ठेकेदारों ने फसाद उठाया, और सूफी नजरियात को निशाना बनाया। चारों तरफ फसादियों ने आग लगा दी।
आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। कासिम अली शाह फिर रहनुमाए दीन बने कासिम अली शाह, और हाकिम किरमान बने कासिम अली शाह, और हाकिम किरमान बने कासिम अली शाह। सपरी सल्तनत का तख्त ताज लट गया, नादिर शाह ईरान का सुल्तान बन गया। इस दौर कश्मोकश में भी भी मजहब रवा रहा, इमाम की रहमत का साया सर पे छा रहा। यही इमाम वक्त की होती है निशानी, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीख इमामत में सुनाऊं। अबिल हसन अली का जब आया जमाना, शाह अबिल हसन अली का जब आया जमाना, सैयद फतेह अली ने हिंद में ज्ञान सुनाया, सैयद फतेह अली ने हिंद में ज्ञान सुनाया। नादिर शाह ने अपनी सल्तनत को डुबाया, करीम खान जन ने अपना तख्त जमाया। इमाम के अजीज ने ईरान सजाया, इस्माइलियों ने मिलके उसका हाथ बताया, रूहानी रहनुमा ने उनको राह बताई। आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं। महलात के हाकिम थे नूरानी सितारे, महलात के हाकिम थे नूरानी सितारे। आचार्यों ने जंग हुकूमत को हिलाया, ईरानी सल्तनत पे अपना कब्जा जमाया। मजहब के ठेकेदारों ने फिर जात दिखाई, इमाम के लहू से अपनी प्यास बुझाई। पर नूर तो मिटता नहीं बकौल इलाही, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं, आओ तुम्हें तारीफ इमामत में सुनाऊं।